मम्मी गुड मॉर्निंग छविष्की, उठ जाओ बेटा। गुड मॉर्निंग मम्मी। छविष्का, नहीं मम्मी, पहले चॉकलेट। चलो पहले ब्रश करते हैं। ब्रेकफास्ट से पहले चॉकलेट बिल्कुल नहीं। वाओ, ये बलून कितना सुंदर है। कैंडी लैंड, मैं भी चलूंगी। वाओ, यहाँ तो हर जगह चॉकलेट्स ही चॉकलेट्स हैं। ये जगह कितना सुंदर है। वेलकम। मैं हूँ कैंडी मॉन्स्टर। आप कितने अलग और टेस्टी लग रहे हो। आज जितनी मर्जी कैंडी खाओ, कोई तुम्हें नहीं रोकेगा। सच की? वाह! ये तुम्हारे लिए सबसे स्पेशल कैंडी है। और कैंडी खाओ, आज कोई रोकने वाला नहीं है। ये कितना मजा आ रहा है। देखो, आइसक्रीम माउंटेन और कॉटन कैंडी क्लाउड्स। वाओ, ये तो सपने जैसा है। जितना मन करे उतना खाओ। ये सब कैंडीज कितना यमी है। और कैंडी खाओ। आज तो सबे मस्ती बड़ा दिन है। और एक कैंडी, बस एक और। आई, मेरा पेट दर्द कर रहा है। मेरे दांत भी दुख रहे हैं। अरे, ये क्या हो गया? कैंडी खाने से तो ऐसा कुछ नहीं होता। अरे छविष्का, क्या हुआ? मेरा पेट और दांत दोनों दर्द कर रहे हैं। सिर्फ कैंडी खाने से बॉडी स्ट्रॉन्ग नहीं बढ़ती। देखो, ये हैं तुम्हारे असली कमकड़। ये हैं तुम्हारे असली सुपर फूड्स। अच्छा, सिर्फ कैंडी से काम नहीं चलता? बिल्कुल नहीं। चलो, हेल्दी चैलेंज शुरू करते हैं। शाबाश, एक और गोल्डन स्टार। वाओ, मुझे और स्टार्स चाहिए। मेरा स्टमक अब बिल्कुल ठीक लग रहा है और मेरे टीथ भी दर्द नहीं कर रहे हैं। देखा, हेल्दी खाना ही असली सुपर पावर है। अरे वाह, ये तो सच में मैजिक है। मुझे लगा था सिर्फ कैंडी ही हैप्पी करती। हेल्दी फूड और कैंडी का बैलेंस सबसे जरूरी है। वाओ, मुझे कितनी एनर्जी आ गई। अब मैं हेल्दी कैंडी मॉन्स्टर हूँ। ये अब हम सब हेल्दी और हैप्पी हैं। मैं ऑलवेज हेल्दी खाऊंगी। वेरी गुड, यही है सही आदत। बाय चविष्का, माय फ्रेंड। हेल्दी रहना। हेल्दी फूड कभी मत भूलना। बाय, मैं सब याद रखूंगी। अरे चविष्का आ गई। क्या सेक मिली आज? ऑलवेज हेल्दी फूड। मैं कैंडी नहीं खाऊंगी। वेरी गुड, मेरी स्मार्ट बेटी। हमेशा ऐसे ही हेल्दी खाना खाना। बहुत बढ़िया। फ्रेंड्स, मैं समझ गई। कैंडी खाने से हेल्थ खराब होती है। स्टमक और टीथ दोनों खराब हो सकते हैं। रोज हेल्दी खाना खाओ, ज्यादा सारा पानी पियो और दिन में 2 बार ब्रश करो। तभी तुम बनेगे स्ट्रॉन्ग, स्मार्ट और हेल्दी। बाय बाय।